बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खांसी रुकती नहीं रही। ऑरेंज से बनी ये रेमडी आप जरूर ट्राई करें। एक आपने फ्रेश ऑरेंज लेना है, इसको आपने चूल्हे पे इस तरह से गर्म कर लेना है। ठीक हो गया। इसके बाद इसका जूस निकल आए और नीचे से थोड़ा सा ये जल जाए। ठीक हो गया। इसके बाद हम लोग थोड़ी सी हल्दी इसमें ऐड करेंगे, काली मिर्च ऐड करेंगे और 1 चम्मच के करीब जो है ना, चम्मच के करीब हम लोग इसमें हनी ऐड करेंगे और इसका जूस निकाल लेंगे और इस तरह से आपको मिल जाएगा। ठीक हो गया। फिर आपने खाली पेट इसको थोड़ा सा ले लेना है।